We are looking forward to a time when there is no more hunger, when there is enough food, the right food grown in the right areas, and the food can be available for everyone. It is affordable, it is available, it's nutritious, and it provides options for everyone. That requires a lot more than just the food itself. It requires sufficient water, sufficient natural resources, sufficient training and availability and knowledge for the farmers, especially smallholders and women for whom this is such a huge opportunity as well as a concern. They're the most impacted often by climate change. In a world where all of us are working together to address climate change and we've mitigated those severe risks, that is what we can all strive for. Please join our next seminar in the Catalyst of Change series on September 12th. Welcome to the Catalyst of Change Women Leaders in Science seminar series. Today, we will be hearing from a very distinguished leader in business and sustainability, Diana Holdorf. Following Diana's conference, she will have a conversation with Pauline Mwindi, who is a research support specialist and a member of the CIMIT Women in Crop Science. There is interpretation available in Spanish, French, and Hindi. To access the interpretation, you choose the language of your preference by clicking the translation button at the base of your Zoom screen. On the screen, you will see the QR code that will give you access to Slido for submitting questions and comments to be addressed by the speaker at the end of her presentation. Sorry. We invite you to follow us in LinkedIn, YouTube, and social media using the hashtag Women in Science for the Catalyst of Change, Women Leaders in Science Seminar Series. Now, I would like to welcome Brian Govers, Director General of CIMIT, to officially open the event and welcome our distinguished speaker, Diana Holdorf. Dr. Govers, the floor is yours. Good morning, good afternoon, good evening. Thank you, Isabel, and a big thank you to Diane for being here with us today. Again, you have yet again shown up in massive numbers on our LinkedIn, on our YouTube, and here in the Zoom. This all started when we realized you can't be what you can't see. This, therefore, we are bringing forward in this seminar series women leaders that can share with all of us their leadership styles. There are many styles, and there are many ways of doing things that can inspire us on our path towards the CIMIT that we want to become a better version of ourselves. A version beyond personal agendas or career moves, a version where everybody feels included and is part of our big mission. I therefore want to take a moment at this start of the seminar series and transmitting from Kenya on the livestock farm here from our friends from Ilory, just came back from the great work on the field, seeing women farmers benefiting from CIMIT's innovations. I want to say a big thank you to the silent forces of true change in our organization, to those of you that are working very, very hard to make it a better place for all. You know who you are, a big thank you. Today, Diane Holdorf is our Catalyst of Change guest speaker. Diane Holdorf is an executive vice president and a member of the senior management team at the World Business Council for Sustainable Development based in Geneva, Switzerland. When Diane joined the council in December 2018 as a managing director of Food and Nature, she led business efforts to accelerate system transformations in the areas of food, nature, and water. Her excellent work made her, therefore, in October 2021 to become the Executive Vice President for Pathways. In that role as Vice President of Pathways, as part of the Council's strategy, she's leading business efforts to accelerate collaborative solutions in food and agriculture, energy products, materials, mobility and built environment, and health and well-being. Before joining the council, Diane was actually a vice president and chief sustainability officer at Kellogg Company. And in 2022, and this is really important, Diane was selected as one of the 25 badass women shaping climate action by Greenpeace. And I can tell you, I've worked and shared spaces with Diane. That badass title as a woman that shapes and changes, transforms our reality is for sure more than deserved.
She received, therefore, also the recognitions from Oxfam Sisters on the Planet Ambassador, and she is part of the United Nations International Women's Day and was there called the Mace and Wheat Superwoman by our own Simit. Diane, as a badass superwoman, over to you. Well, Fram, thank you so, so much. It's just a tremendous honor to be here with you and everyone else joining here today. It's not something that I take for granted, and I really appreciate this opportunity to share a bit of my story in the spirit of being able to hopefully inspire and provide insight or ideas that can help shape and inform and shape what all of you are going through. And I'm actually most looking forward to the conversation part of this today. But first, let me step back and tell you a little bit about what has shaped my career to the point of being able to be here today with you all. Maybe just a few things to know before I start. One, I'm the daughter of a scientist, but I did my university degrees in communication. We'll come back to that intersection in a moment. Second, in the course of my career, I think there's been approximately two roles that I've taken that existed before I accepted the roles. And then maybe the third point as an underlying theme for a bit of the story that I'll share is that I've learned that what really drives me, why I show up every day, and what gives me the most energy is working together with people to create the biggest impact and change we possibly can. सकारात्मक प्रभाव डालना। ये काम मुझे बहुत मोटिवेट करता है। कि उन चुनौतियों का सामना किया जाए जो क्लाइमेट में बदलाव के कारण पैदा हुई हैं। हम ऐसा क्या करें कि जिससे हम हमारे काम के पोषक नतीजे निकल सकें? इस समय सबसे ज्यादा जरूरी यह है कि हम अर्थव्यवस्था को सपोर्ट करें। तो मैं अब शुरुआत करती हूँ। मेरे पिता एक जियोलॉजिस्ट थे। हम काफी सफर करते थे। हम रॉक्स को पिकअप करते थे। पर इस तरीके ने मुझे हमारे आसपास के माहौल से जोड़ा। इससे मैं कुदरत के करीब आ पाई। सात पीढ़ियों बाद में अकेली लड़की पैदा हुई थी। पर मैं अपना खुद का रास्ता चुनना चाहती थी। तो मैंने सोचा कि मैं साइंस में नहीं कम्युनिकेशन में जाऊंगी। मुझे लगा कि इसी तरीके से हम एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं। इसी समय एक बड़ी चीज मेरी जिंदगी में हुई। मैंने सोचा कि मैं इसी रास्ते को चुनती हूँ। इसके बारे में मैं आपसे बात करूंगी। इसी ने मुझे आकार दिया जैसे मैं आज हूँ। और ये बात मेरे लिए बहुत मददगार रही है। मैंने एडवर्टाइजिंग में नौकरी शुरू की, लेकिन मुझे ये पसंद नहीं आया। मैं जिन चीजों के बारे में केयर नहीं करती थी, मैं उन्हें लोगों को बेचने की कोशिश करती थी। काफी चीजें फेक होती थीं। मेरे लिए ये वाकई एक बहुत अहम सबक था
और मैं ये काम नहीं करना चाहती थी। ये काम खुशकिस्मती से मेरे करियर में बहुत जल्दी हो गया था। मुझे लगा कि मुझे अपने कन्विक्शन में और ज्यादा साफ होना चाहिए कि मुझे मेरे लिए क्या चीज अहमियत रखती है, मैं क्या करना चाहती हूँ। इससे मैं एनवायरमेंटल कंसल्टिंग के क्षेत्र में आई। मेरे पिता एक एनवायरमेंटल कंसल्टेंट थे, मैंने आधे देश का सफर किया, काफी नई चीजें ढूंढी। जब मैं एनवायरमेंटल कंसल्टिंग में गई, मैंने वहां ग्रो करना, डेवलप करना शुरू किया। मैंने ये पाया कि मैं साइंस के जिस माहौल में बड़ी हुई हूँ उसको बाकी चीजों के साथ जोड़ूं, अपने कम्युनिकेशन स्किल से समाज को और सशक्त बनाने में मदद करूं, और साइंटिफिक और टेक्निकल सॉल्यूशन को आसान भाषा में लोगों को समझने के लायक बनाऊं और उसके हिसाब से वर्क प्लान बनाए जाए। और बिना कोई खास मेहनत के मैं इन दोनों क्षेत्रों के बीच में एक अनुवादक का काम करने लगी। तो मैं कंसल्टेंट का भी काम करती थी और काफी सफर भी करती थी। फिर फैमिली शुरू हुई, मैं एक माँ बनी। अब इससे मैं दूसरे महत्वपूर्ण पॉइंट पर आती हूँ। आपको समझना होता है कि कौन सी चीज आपको ऊर्जा देती है। मैं किसी और महिला के साथ काम नहीं कर रही थी, मेरे साथ पुरुष ही काम किया करते थे, और यह अपने आप में एक अच्छी बड़ी चुनौती थी। तो मैं सोचने लगी कि आखिर संतुलन बनाने के लिए मुझे क्या करना चाहिए, उम्मीदों के साथ कैसे संतुलन बनाऊं। तब मैंने ये जानना शुरू किया कि काम के दौरान मुझे किस तरह की एनर्जी, जो एनर्जी चाहिए वो मैं कैसे हासिल करूं, अपने काम के बीच और अपने अपने पारिवारिक जीवन के बीच। जो मैं करती हूं उसके दौरान सुनना बहुत जरूरी है। मुझे बहुत अलग अलग क्षेत्रों के साथ संतुलन बनाना था। ये जानना आसान नहीं था। इसे करने में मुझे 7 से 10 साल लग गए, लेकिन आज जब मैं उसके बारे में सोचती हूँ तो पता लगता है कि इनसे मुझे सबसे ज्यादा फायदा हुआ। मैं तब 27 साल की थी और तब मुझे पहली संतान हुई थी। मैं एक दूसरी जगह पर जाना चाहती थी, तो मैंने जब अवसर आया तो हाँ कह दी। तो मैं एक कंसल्टिंग कंपनी में 50% की पार्टनर हो गई। मेरे अलावा उसमें मैनेजिंग डायरेक्टर थे और वही दूसरे पार्टनर थे। मेरे लिए यह सीखने का बहुत बड़ा मौका था। मेरी एक यंग फैमिली थी
मुझे काफी लंबे सफर करने होते थे, अलग कल्चर में जाना पड़ता था। पर हमें जो समाधान चाहिए उनमें मैंने उन्हीं अपने सबकों को शामिल किया, उनकी मदद ली। और मेरे काम के साथ सिर्फ रिस्क डिसीजन मेकिंग ही नहीं बल्कि फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग भी जुड़ी थी। मैंने उस दौरान कुछ अहम सबक सीखे। मेरे सामने चुनौती थी कि एंड गेम को कैसे मुमकिन बनाया जाए। मैंने यूके में काम किया कोई भी इस तरह के कामों के मामले में जोखिम नहीं उठाना चाहता था, लेकिन कई बार ये काम बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। मेरे काम के साथ कुछ प्रोटेक्टेड स्पीशीज के साथ काम करना भी शामिल था। scientific challenges, engineering structural challenges into the types of business solutions that could make the deal. मेरे साथ ये जो चुनौतियां आईं उनको मैंने business solutions के साथ सामंजस्य से बिठाने में की कोशिश की ताकि बात बन सके। वो सबक मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण थे। और मैं कम उम्र की एक महिला थी तो मेरे लिए ये काम थोड़ा मुश्किल होता था, अपनी विश्वसनीयता साबित करना आसान नहीं था। मैं बताना चाहूंगी कि पिछले 15 साल में जिस चीज ने मेरी सबसे ज्यादा करियर में मदद की है वो ऐसे कई पुरुष थे जिन्होंने मुझे बहुत कुछ सिखाया, मेरी मदद की, और मैंने उनकी बात को दिल में उतारा। मैंने उनकी बातों को अमल में लाने की कोशिश की। उन्होंने मेरे काम को आसान बनाया। मेरे लिए यह सबक बहुत ही कीमती था। मुझे लगा कि अगर यह चीज मेरे लिए अहमियत रखती है तो दूसरों को भी मैं इस मामले में मदद करूं। आपको अपने करियर के दौरान अगर कोई मौका मिलता है तो उसके जरिए आप दूसरों को निखारने में मदद करें, कोशिश करें। मैंने कंसल्टिंग के क्षेत्र में करीब 18 साल बिताए हैं। मुझे अपना काम बहुत अच्छा लगा है, समस्याओं को सुलझाना, नए समाधान निकालना। मैंने ऐसे क्षेत्रों में काम करने की कोशिश की जहां और कोई काम नहीं कर रहा था। एक जगह देखा कि पानी जमीन से बाहर निकालने के बड़े जोखिम हो रहे थे और उसकी वजह से सूखा पड़ रहा था। फिर हमने कोका कोला से कहा कि के बारे में सोचा कि इसके लाइसेंस के बारे में कुछ किया जाना चाहिए। हमने सोचा कि जिन समुदायों के यहाँ से पानी लिया जाता है क्यों ना कंपनी उनके लिए कुछ करे। हमने कुछ रिस्क सिनेरियो सॉल्यूशंस बनाने की कोशिश की। कोई भी
तब इस बारे में सोच नहीं रहा था। हम पांच महत्वपूर्ण चीजों पर का बहुत ध्यान रखते हैं। व्यापार से जुड़े ऐसे मौके जिनसे बहुत मदद मिले, हम अलग अलग सभ्यताओं के लोगों को एक साथ लाएं, अलग अलग क्षेत्रों के लोगों को एकजुट करें। और फिर उनसे पूछें कि आप किस तरह की चुनौतियों का सामना करते हैं। फिर मैं कंसल्टिंग से कॉर्पोरेट क्षेत्र में आई। मैंने केलॉग्स कंपनी में काम किया। मैंने सस्टेनेबिलिटी के प्रति अपनी प्रतिबद्धता जताई। कंपनी के सीईओ इस बारे में बड़े प्रतिबद्ध हैं। बहुत से लोगों की मर्जी होगी कि इस क्षेत्र में कुछ किया जाना चाहिए, लेकिन कैसे करें इस बारे में लोगों को नहीं मालूम है। मैंने एक और महत्वपूर्ण सबक सीखा। मैं ये जानना चाहती थी कि जिन टीम्स के साथ मैं काम कर रही हूँ उन सबको मिलाकर कैसे बेहतरी लाई जा सकती है। ऐसे क्षेत्र में आपका ज्यादा कंट्रोल नहीं होता है, हमने बिल्कुल ही अलग तरह के समाधान निकाले। तो ये मेरा चौथा महत्वपूर्ण पॉइंट है। फिर एक और बदलाव आया। हमारे काम का एक हिस्सा है चुनौतियों के बारे में सुनना और फिर ये समाधान निकालना कि ऐसा कैसे किया जा सकता है। ऐसे हर मामले में ये साफ होता गया कि अगर प्रतिबद्धता के साथ आगे बढ़ते हैं बहुत जरूरी है। मैं जब दूसरों के साथ एंगेज करूं तो क्या एक्सेप्ट करूं, इस मामले में एक्सेप्टेंस के लिए कौन से क्षेत्र की जरूरत होती है कि लोग मुझ पर विश्वास करने लगे। फिर धीरे धीरे हमारे क्षेत्र में और बहुत सी महिलाएं आने लगी जिनसे मैं बात कर सकती थी। ये मौका पहले उपलब्ध नहीं था। मुझे लगता है कि इस क्षेत्र में मैंने सबसे ज्यादा सीखा है। हमने ये जानने की कोशिश की कि ब्रांड के लिए इसका क्या महत्व हो सकता है।
was something that was really, really motivating. So in an ये बात मेरे लिए बहुत मोटिवेटिंग थी. CSD came up, which Kellogg had been a member of and recognized as a business platform for driving this type of transformational change. जब मैं WCSD में आई तो मुझे लगा कि इस मंच का इस्तेमाल किया जा सकता है समाज में बेहतरी लाने के लिए. After our kids had grown and normally people might be settling, I should really importantly acknowledge my husband here who always. मैं अपने पति का नाम यहां लेना चाहूंगी जिन्होंने मुझे हमेशा सपोर्ट की कि आप आगे बढ़िए, अपनी क्षमताओं का फायदा उठाइए. Said, yeah, let's move internationally again. And that's actually that suite of opportunities and realization of continuing to step up into the spaces where I could lean into a role and help contribute with many others to having even greater impact at scale. तो इस तरह से न सिर्फ मैं बल्कि मैं दूसरे लोगों को भी तैयार कर पाई कि वो समाज को बेहतर बनाने में अपना रोल निभा सकें. many companies and partners on finding collective actions that deliver collective outcomes. So I think I've been going for a little bit. I'll just, you know, say that each of these roles helped me find translation. तो मैं भी कहना चाहूंगी कि इन सभी भूमिकाओं ने मुझे समाधान ढूंढने में मदद की. हमने ये सोचा कि हमें क्या करना चाहिए, समाधान एक साथ कैसे निकाले जाएं. मैंने कोशिश की कि मैं अपनी जिम्मेदारियों और काम के प्रति संतुलन बनाऊं. अब आप सवाल पूछ सकते हैं. बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने करियर से हमें काफी प्रेरित किया है. आपके प्रेजेंटेशन से मुझे ये सबक मिला कि कुछ भी नया करने के लिए हिम्मत रखें. जो पुरुष हैं उनसे आप सीखती रहीं. और मेरा नाम पॉलिन मिंडी है और मैं सिमिट केन्या में काम करती हूँ. Community. So, what a privilege and honor to actually talk to you today. We have already touched. आज मुझे आपसे बात करने का सुअवसर मिला है. तो मैं आपसे कुछ सवाल पूछूंगी. I think would be important for all our colleagues to learn and hear from you. मेरे ख्याल से ये सवाल हमारे सभी साथियों के लिए महत्वपूर्ण होंगे. You talked about playing a big role in sustainable development and climate change, right? आपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट और क्लाइमेट चेंज के बारे में काफी बात की है. आप कम्युनिकेशन से जुड़ी थी तो इस तरह के एंगल से सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में आप क्या सोचती हैं? आपका सवाल बहुत अच्छा है. मुझे लगता है इसके लिए आपको थोड़ा सा गहराई से सोचना होगा. Communicate much less translate what that work needs into having impact without asking enough questions to really understand enough of what the scientific or engineering, the technical drivers and needs and solutions. ये एक चुनौती है कि कैसे साइंस को सरल भाषा में उन तक पहुंचाया जाए जो उसके इस्तेमाल करने वाले लोग हैं. हमें सोचना होगा कि इससे क्या समाधान मिल सकते हैं, क्या इसके परिणाम हो सकते हैं. तो ऐसे हम सवालों में हम उलझ कर रह जाते हैं. इसीलिए मैंने अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स का इस्तेमाल किया ताकि इस गहरी समझ को समाधानों के रूप में कैसे ढाला जाए.
the question, it was also flipped the other way. What actually needs to happen here? What is this challenge? इससे सवाल एकदम पलट जाता है कि यहाँ क्या होना चाहिए? हम ये समझें कैसे? चुनौतियाँ क्या हैं? और एक कंपनी ऐसे में क्या कर सकती है? या कोई रिसर्च इसमें क्या कर सकता है? तो हालात और बदतर होते जा रहे थे. हमें क्या समझने की जरूरत है ताकि एक्शन लिया जा सके? शुक्रिया. Of thinking about a solution to various problems that we are facing, especially here in Africa, as it relates to हम जो समस्या खासकर अफ्रीका में झेल रहे हैं उनके समाधान के बारे में हमारे मन में कई सवाल उठते हैं. आपने लीडरशिप के बारे में बात की, आपने परिवार से अपने पति से मिलने वाली मदद की बात की. मेरा सवाल यह है कि काम और पारिवारिक जीवन के बीच कैसे संतुलन बनाएं? इसके लिए आपको कुर्बानियां भी देनी पड़ती हैं. तो आप इन प्राथमिकताओं को के बीच कैसे सामंजस्य बना पाए? देखिए, ये बहुत ही व्यक्तिगत बात है. हमारे हर व्यक्ति के पास अपनी समस्याओं को हल करने का एक बिल्कुल अलग तरीका होता है. मैं कभी परिवार के पास नहीं रही तो उन पर हम निर्भर नहीं कर सकते थे. ऐसे में भरोसेमंद साथियों को, अलायंसेस को ढूंढना बहुत मुश्किल था. और ये बात बहुत महत्वपूर्ण भी है. शुरू में मैं इस बीच में संतुलन नहीं बना पाई थी. कभी कभी मेरे पति मेरे सफर को लेकर बहुत फ्रस्ट्रेट हो जाते थे. मैं बच्चों के स्कूल भी नहीं जा पाती थी क्योंकि मेरा काफी समय यात्रा में बीतता था. आपकी बात सही है कि ये स्वीकार्य नहीं है और इसके लिए अलग तरीके ढूंढने होंगे. पर घर की ज्यादातर इनकम, घर ज्यादातर मेरी ही इनकम से चलता था. तो हमें दुनिया की बातों पर ध्यान न देकर अपने बारे में सोचना होता है कि हम कैसे अपना काम, अपना रोल बेहतरीन ढंग से निभाएं और खुद को भी इसके लिए राजी करना होता है. ये काम आसान नहीं है. And what we could do to find and make it work. For us, what worked, and we were fortunate to be able to do that, was to be able to have nannies and then live in au pairs. खुशकिस्मती से हमारे बच्चों के लिए नैनीज थी. Young adult into their home. But for us as a family, it gave us 8 years of a lot more flexibility and support than we would have otherwise had. लेकिन परिवार के साथ होने से हमें काफी लचीलापन और सपोर्ट मिली जो वरना मुमकिन नहीं था. हालांकि मैं सफर करती रहती थी लेकिन अपनी वर्क मीटिंग्स के दौरान अपनी थकावट जाहिर नहीं कर सकती थी. तो मैंने प्लेन्स में सोना सीखा, अपनी ऊर्जा को बचाना सीखा. ताकि घर में भी उतनी ही तवज्जो दे सकूं और अपने काम पर भी.
तो ये जो निजी सीमाएं होते हैं इनको संभालना आसान नहीं होता। आपने एनर्जी, रेजिलियंस, लचीलेपन के बारे में भी बात की है। मैं आपकी लीडरशिप कैपेबिलिटीज के बारे में बात करना चाहती थी। आपने बताया कि आपके फादर एक साइंटिस्ट थे, जियोलॉजिस्ट थे। पर और दूसरे ऐसे कौन से क्षेत्र हैं जिनसे आपको प्रेरणा मिली अपने अपने करियर के लिए, खासकर आपकी लीडरशिप के लिए? देखिए, ऐसे कई अलग अलग क्षेत्र हैं। इनमें से एक है मेंटर्स, जिनकी बात मैं हमेशा मानती हूँ। appreciate that people were helping me log meri madad kar rahe the figure out how when I was working with others and then leading others want to help them as well and then maine ye sikha ki agar maine dusron se sikha hai to mujhe bhi dusron ko sikhana chahiye because I think that's something else especially as women that we tend to shy away from bataur mahila hum thoda sa sharma jate hain हमें बचपन से सिखाया जाता है कि हम बहुत ज्यादा बहस न करें। लेकिन एक बेहतर लीडर के तौर पर हमें टफ डिसीजंस, टफ चैलेंजेस के बारे में देखना होता है, समझना होता है। हमें नतीजे के बारे में ज्यादा तवज्जो देनी होती है। हमें ध्यान देना होता है कि हम खुले तौर पर बात करें, आपस में विश्वास बनाएं और सीखते हुए खुद को आगे बढ़ाएं और मुश्किल डिस्कशंस को भी पॉजिटिव तरीके से आगे बढ़ाएं जिनका सकारात्मक नतीजा निकले। इन चीजों ने मुझे बहुत मदद की। और इसमें टीमों का और लोगों का बहुत बड़ा रोल है। आपने सबसे बड़ी चुनौती कौन सी झेली? Your clients per se. क्लाइंट से भी आपका थोड़ी मुश्किल पेश आई होगी। Sometimes you come into a role where you've been given the accountability, but you don't have the support. कभी-कभी आपको जिम्मेदारी तो दे दी जाती है, लेकिन आपको सपोर्ट नहीं मिलती है। ऐसा किसी नए क्लाइंट के बारे में हो सकता है, नई टीम या नए प्रोडक्ट टैलेंट के बारे में हो सकता है, और ऐसा मेरे साथ कई बार हुआ है। ये वाकई बहुत चुनौती भरा हो सकता है। एक समय ऐसा था जब केलॉग्स में हम जब हमें ये जानना था कि ग्राहकों के फायदे के लिए ग्रीन्स को कहाँ से सोर्स किया जाए। ब्रांड टीम को ये पता नहीं था कि इसकी क्या अहमियत हो सकती है। ये भी नहीं पता था कि हम कहाँ से ये चीजें सोर्स करेंगे, कहाँ से खरीदेंगे। बिजनेस लीडर्स चाहते थे कि हमारी सस्टेनेबिलिटी के बारे में जान पाएं। आपको प्रोक्योरमेंट टीम्स के साथ में धीरज से काम लेना चाहिए।
आपको ये जानने की जरूरत होती है कि आप कहाँ से प्रोडक्ट को सोर्स कर रहे हैं, कहाँ से ले रहे हैं। फिर ब्रांड टीम पूछती है कि आखिर आपके कंज्यूमर्स कहाँ से ले, क्या चीज ले रहे हैं, कहाँ से चीजें खरीद रहे हैं। तो हम इंग्रेडिएंट्स और उनके सोर्स के बारे में ज्यादा बात क्यों नहीं कर सकते? इस काम में बहुत समय लगा। और हमारी टीम ने मिलकर सिमेट के जरिए किसानों के साथ इस रिश्ते को बनाया है। हमें इन संपर्कों को बनाने में काफी समय लगा है धन्यवाद। मेरा अंतिम सवाल है, I would want to ask you as a parting shot, what would you encourage, what would you tell young female researchers such as us? आप हमारे जैसे यंग रिसर्चर्स को क्या बताना चाहेंगी? कि हम अलग अलग क्षेत्रों में कैसे नेविगेट करें, हम कैसे अपने क्लाइंट्स और किसानों की जिंदगी को बेहतर बनाएं? Somehow we tend to spend a lot of, let me change this. I think one of the ways for us to succeed is to think about how we use being a woman. होने का एक तरीका ये है कि हम कैसे महिला होने का अपने लिए फायदा उठाएं, बल्कि साथ ही उन पार्टनर्स और साथियों को भी लाभ मिले जो हमारे साथ काम करते हैं। हमारी खूबी ये है कि हम अलग अलग नजरियों, अलग अलग विचारों का सामंजस्य कर सकते हैं। और हमें इसे अपनाना चाहिए। खुद को बतौर महिला सबसे अलग नहीं करना चाहती थी। मैंने कोशिश की कि मैं बाकी सबके साथ मिलकर काम करूं। मैं ये तो नहीं कहूंगी कि उसका नतीजा हमेशा बेहतरीन ही रहा नतीजा, लेकिन हम किसी काम के को करने के अलग अलग तरीके निकालने की कोशिश करते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें बहुत अच्छे लेसन्स दिए और सिमेट का भी शुक्रिया कि वो विमेन लीडर्स को सामने ला रहा है, पेश कर रहा है। आपके समय के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और आपने हमारे साथ अपना ज्ञान भी बांटा। इसबेल बहुत शुक्रिया, शुक्रिया। इस बातचीत के लिए बहुत शुक्रिया। अब हम ऑडियंस से सवाल आमंत्रित करना चाहेंगे। जो सवाल पूछना चाहते हैं वो अपना कैमरा ऑन करें, अपना हाथ उठाएं। यहाँ स्लाइडो का QR कोड है। स्लाइडो से हमें पहला सवाल जो मिला है वो ये है, जहाँ आपके विचारों को डिसमिस कर दिया गया वहाँ आपने कैसे इस स्थिति का सामना किया? Probably
most people do, but it's not only women whose ideas get dismissed. I think sometimes it's सिर्फ महिलाओं के आइडिया ही डिसमिस नहीं किए जाते, बल्कि कुछ युवाओं के भी आइडियाज डिसमिस होते हैं. I think we have to think about that within the context of how we solve for full inclusion. तो हमें इस बारे में पूरे इंक्लूजन को ध्यान में रखते हुए कोई समाधान निकालना होता है. Again, I think trying to use the opportunity अगर आपको ऐसा अवसर मिलता है तो उसका फायदा उठाना चाहिए. अगर मान लीजिए कभी मेरे विचारों को डिसमिस किया जाता है तो हम बाद में भी इस पर काम करते हैं. आपको ये ध्यान में रखना होता है कि आपके आसपास क्या हो रहा है. अगर कमरे में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो आपके आपकी विचारधारा को सपोर्ट कर रहे होते हैं, तो आपको कुछ दूसरे तरीके ढूंढने होते हैं ताकि आपकी बात आगे बढ़ सके. अगर कोई दूसरा ऐसे किसी नए विचार को सामने ला रहा होता है तो मैं उसे सपोर्ट करने की कोशिश करती हूँ. तो अगर आप समग्र तरीके से काम करते हैं तो इससे एक अच्छा समाधान सामने आ सकता है. लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो शांत हो जाइए, कमरे से शांति से निकल आइए और फिर समझने की कोशिश कीजिए कि उस कमरे में आखिर क्या हो रहा था और क्यों हो रहा था. क्या मुझे कुछ अलग तरीके से अपना काम करना चाहिए था? फिर कोई तरीका ढूंढें कि कैसे आप एक राय कायम करते हैं. Usually there's something else driving that and you get caught up in that storm. And so learning to kind of understand how to navigate in those situations is really important. So is tarah ki sthitiyon mein se kaise bahar nikalna ye seekhna zaruri hai. Aapka ab tak aapke ab tak ke sabse mushkil faislon mein se aisa kaun sa raha hai jisme dusron ne aapki baat ko puri tarah nahi samjha. जब हम कंसल्टिंग में काम कर रहे थे तो इन्वेस्टमेंट के बारे में बात चल रही थी कि हम डिजाइन चेंजेस पर को कैसे संभालें. हम ऑर्ग डिजाइन के बारे में सोच रहे थे. कुछ बार बात लोगों के बदलाव की थी. साथ ही आप अपनी रणनीति को कैसे आगे बढ़ाते हैं, उसके लिए क्या महारतें चाहिए और टीम के कौन से सदस्य इसके लिए सही हैं. लोगों को अपने साथ जोड़ना बहुत आवश्यक है, बहुत जरूरी है. आपको मुश्किल बातचीत को समझने का कौशल आना चाहिए. ऐसा हमें कई बार करना पड़ा. Thank you very much for this. ऑडियंस से कहेंगे कि वो अपने हाथ उठाएं कि वो कौन से सवाल पूछना चाहते हैं. इस बीच हम स्लाइडो क्वेश्चंस पढ़ते रहेंगे. Not only with your children, but with your network.
अगला सवाल है कि आप अगली पीढ़ी के लिए क्या सबक देना चाहेंगी, क्या मैसेज देंगी? You know, it's that whole generation actually, because I don't know. मैं सिर्फ अपने बच्चों के बारे में नहीं बल्कि पूरी पीढ़ी के बारे में बात करना चाहूंगी. This next generation, these kids who are in their, you know, 10, 20s, we cannot leave unsurmountable challenges. मैं कहना चाहूंगी कि जो चुनौतियां मुश्किल हैं उन्हें आप छोड़ नहीं सकते, उनसे बचकर नहीं निकल सकते. हमें एक ऐसा भविष्य बनाना होगा जिसमें ये नई पीढ़ी के लोग भी पनप सकें, फल फूल सकें. और ये बात मुझे आगे बढ़ाती रहती है. आप महिलाओं के लिए ऐसी क्या रणनीति बनाती हैं कि वो वर्क प्लेस पर म्यूचुअल सपोर्ट को बढ़ा सकें, एक दूसरे की मदद करें, एक दूसरे का ध्यान रखें, एक दूसरे के साथ एम्पैथाइज करें, आप चाहे ये ईमेल हो या और दूसरा कोई साधन हो तो उसकी मदद लें. हमें यह सुनिश्चित करना होगा कि हम एक दूसरे की मदद करें. एक बात तो यह है. दूसरी बात है, कि आप रास्ते ढूंढने की दूसरों की मदद कैसे कर सकते हैं. अपनी तय सीमाओं से आगे निकलें. तीसरी बात यह है, कि आप खुद को मिसाल बनाकर कैसे आगे बढ़ा सकती हैं, ये सोचें. हमारे सामने बहुत सारी चुनौतियां होती हैं. कभी कभी हमें इन सब के बीच में एक धागा पिरोना होता है, इन्हें एकजुट करना होता है. बहुत बहुत धन्यवाद. आप अपने करियर के बारे में और किन चीजों के बारे में कहना चाहेंगी? मेरा कोई खास प्लान नहीं था. कुछ ऐसी भूमिकाएं थीं जो सिर्फ मैंने शुरू की, बहुत ज्यादा लोग उस क्षेत्र में नहीं थे. मुझे मौके इसलिए मिले क्योंकि मैं तैयार थी. ये बात बहुत ही महत्व रखती है. एक और सवाल है. आप किसी लीडर या लीडरशिप के बारे में बताइए, और ये मिसाल आप भी हो सकती हैं. मैं वाकई लीडर्स को पसंद करती हूँ जो गिवर्स भी होते हैं, जो समाज को कुछ देते हैं. दो तरह के लोग हैं, एक लेने वाले और एक देने वाले. कभी कभी देने वाले कुछ ज्यादा ही देते हैं, और कुछ लोग हमेशा लेते ही रहते हैं. पर मुझे वो लोग पसंद हैं जो समाज को देते हैं. दूसरों को अपने साथ लाइए, अवसर पैदा करिए, लेकिन अपने लक्ष्य को साफ रखिए. आप क्या पाना चाहते हैं इस बारे में स्पष्ट नजरिया रखिए.
but to get to the outcomes that we're all actually working towards, but giving, not just taking along the way. Thank you so much. अब हमारा आखिरी सवाल है. हम अपने जीवन, निजी जीवन और काम के बीच में किस तरह से संतुलन बना सकते हैं? Point out from this inclusivity standpoint, because we're here, you know, talking about what we bring as women, but as a मैं इस सवाल का जवाब संक्षेप में देने की कोशिश करूंगी. Transgender non-binary child. And so this journey of inclusive understanding and how we support others and how they want to show up, but coach them in ways that by showing up as their true selves, they're also contributing in really powerful and positive ways. आप सिखाने की कोशिश करिए कि वो अपने आप को एक बेहतर तरीके से प्रेजेंट करके समाज का एक बेहतर हिस्सा बने, समाज की मदद करें. आप जिसके साथ भी काम करते हैं, हर एक के जीवन में कोई ना कोई हलचल हो रही होती है, आपको पता भी नहीं होता, तो आपको धीरज से काम लेना होता है. धन्यवाद. आपके साथ बहुत अच्छी चर्चा हुई. अब मैं डायरेक्टर जनरल साहब से बात निवेदन करूंगा कि आप अपने विचार रखें. बहुत बहुत शुक्रिया. आज की बातचीत बहुत ही सकारात्मक रही. पॉलिन और इजाबेल के आपने बहुत अच्छे सवाल दिए. कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश थे कि जैसे कि मौका मिले तो उसे छोड़िए मत. दूसरा था कि अगर आप को मौका मिले तो बहुत ध्यान से दूसरों की बात सुनिए, मिसाल बनिए ताकि दूसरे आपको फॉलो कर सकें. आप करते करते सीखिए और आगे बढ़िए. मैं सचमुच आपका बहुत शुक्रिया करना चाहता हूं कि आपने हमें अपने निजी अनुभव बताए. इसके साथ ही हम आज की बात को यहीं विराम देते हैं. अब मैं आपको इनवाइट करता हूं कि अगले एपिसोड में जो कुछ होने वाला है उसके बारे में जानिए. देखिए कौन है अगला. हाँ, मैं हूँ सोया उस्माने वाफी और मैं FAO में चीफ साइंटिस्ट हूँ. मेरा काम सॉफ्ट लीडरशिप से जुड़ा हुआ है कि हम FAO में जो भी करते हैं उससे साइंस को कैसे जोड़ें. मुझे अपने काम को लेकर ये बात एक्साइट करती है कि मैं किसके लिए काम करती हूँ. मैं असमानताओं से नफरत करती हूँ. मुझे इस बात को लेकर बड़ा अफसोस होता है कि आज 2023 में भी 82 करोड़ 10 लाख लोगों को भूखा ही सोना पड़ता है. मैं जो काम करती हूँ उससे ये उम्मीद पनपती है कि हम ग्लोबल साउथ में किसी की जिंदगी और रोजी बेहतर बना सकते हैं, और ये एक बड़ा इंसेंटिव है मेरे लिए. लीडरशिप की ये इमेज है कि ये काम मुश्किल है और नीरस है, पर ये बात गलत है. आप लोगों से उनका बेहतरीन काम पा सकते हैं एंगेजमेंट के जरिए. जब लोग अपने सब्जेक्ट के प्रति पैशन रखने लगते हैं तभी वो अपना बेस्ट दे सकते हैं. तो मुझे लगता है कि एंगेजमेंट और सॉफ्टनेस बहुत अहम है. मुझे लगता है कि बतौर महिला हमने जो गलतियां की वो ये थी कि हमने लीडर बनकर सोचा कि अब हम पुरुष बन गए. पर कोई महिला बिना पुरुष बने भी एक लीडर बन सकती है. कोई महिला अपने ही स्टाइल में कोई लीडर बन सकती है, और ये स्टाइल कहीं बेहतर नतीजे दे सकता है क्योंकि ये आधारित होता है पैशन पर, कंपैशन, एम्पैथी पर, और इसमें कोशिश होती है कि हर किसी से बेहतरीन हासिल करने की. रास्ते में कई बाधाएं आती हैं, पर जिस बाधा ने मुझे सबसे ज्यादा प्रभावित किया है वो है निजी जीवन और अपने काम के बीच संतुलन बिठाना. ये बाधा मेरे लिए सबसे कठिन रही क्योंकि हम में से ज्यादातर महिलाओं के लिए
एक करियर वुमन का रोल निभाना और अपने प्रियजनों को प्यार देना मुश्किल साबित होता है। मुझे लगता है कि हमें अपने काम के जरिए भूख कुपोषण को घटाना होगा, गरीबी और असमानता को दूर करना होगा। तो हमें शक्ति देता है जरूरतमंद लोगों की मदद करने का जज्बा। मैं उम्मीद करती हूं कि मेरे काम का फायदा उन तक पहुंचेगा, खासकर ग्लोबल साउथ तक, जिन देशों की आय कम है, और मेरे काम से उनकी जिंदगी और रोजी बेहतर होगी। हमारे अगले कैटलिस्ट ऑफ चेंज में शामिल होइए 26 सितंबर को।